काफ़ी पेशेंट कहते हैं कि डॉक्टर साहब मुझे 2 हफ्ते से ज़्यादा खांसी हो रही है। अगर आपको 2 हफ्ते से ज़्यादा खांसी हो रही है तो आपको 2 चीज़ें ज़रूर करनी चाहिए। एक तो ये है कि आप अपने करीबी किसी पल्मोनोलॉजिस्ट के पास चले जाएं, उसको दिखा दें। दूसरा, आप चेस्ट एक्सरे करवा लें, जिससे हमें पता लगे कि अगर कोई लंग्स के अंदर कोई ब्रोंकाइटिस है तो वो हमें पता लग जाएगा। अगर लंग्स के अंदर कोई पानी है, प्लूरल एफियन है या नमूनिया है तो वो भी हमें पता लग जाएगा, या टीबी के कुछ साइन है तो वो भी हमें पता लग जाएगा। तो अगर 2 हफ्ते से ज्यादा हो रही है खांसी तो आप जरूर अपने पल्मोनोलॉजिस्ट से रुजू कर लें और एक चेस्ट एक्सरे जरूर करवा लें, जिससे आपकी जो है ना बीमारी की तशखीस हो सके। शुक्रिया।